दोस्तों नमस्कार। आप लोग देख रहे हो पी टेक्नोलॉजी। आपको बहुत बहुत स्वागत है मेरा यूट्यूब चैनल पे। और मैं आप लोगों को आज ऐसा प्रॉब्लम बताने वाला हूँ जो प्रॉब्लम अभी बहुत सैमसंग मोबाइल में दिखाई दे रही है अभी। वो प्रॉब्लम के बारे में आज मैं आप लोगों को बात करने जा रहा हूँ। जो साउंड नहीं आता है, जो काम नहीं करता है, मीडिया का वॉल्यूम कम नहीं करता है, वो उसके बारे में बात करने जा रहा हूँ मैं आज। उसका 100% सॉल्यूशन बताऊँगा मैं आपको। आप लोग मेरे चैनल पे पहले बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। दोस्तों मैं अभी नेपाल से हूँ तो हिंदी आती नहीं है मेरे को। तो हिंदी में वीडियो बना रहा हूँ ये आप लोगों के लिए। बहुत लोग, मैंने दूसरा वीडियो देखा था यूट्यूब पे, वहाँ पे बहुत कमेंट आया था आप लोगों का कमेंट, तो सब प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा था। तो अभी बहुत सैमसंग मोबाइल में ये प्रॉब्लम आ रहा है कि मोबाइल में साउंड नहीं आता है, मीडिया का साउंड नहीं आता है गाइज। उसके बारे में आज बताने वाला हूँ आप लोगों को। और वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करना गाइज, ठीक है। तो वीडियो की तरफ चलता हूँ। देख सकते हैं यहाँ पे मेरे पास ये सैमसंग का M10 है। ये 16 GB वाला है सैमसंग का M10। आप लोग देख सकते हो यहाँ पे म्यूज़िक का साउंड नहीं आने वाला प्रॉब्लम है इस फ़ोन पे। मैं इसका सॉल्यूशन आपको बताऊंगा अभी। तो देख सकते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे गैलरी में जाकर दिखाती है आपको वीडियो प्ले करके। देख सकते हैं यहाँ पे एक वीडियो है, मैं इसको प्ले करके दिखाता हूँ आप लोगों को। देख सकते हैं यहाँ पे अभी ये वीडियो अभी प्ले हो गया। देख सकते हैं यहाँ पे मैं आपको वॉल्यूम को भी बढ़ा के दिखाता हूँ। यहाँ पे वॉल्यूम को बढ़ा के दिखाता हूँ। देख सकते हैं वॉल्यूम अभी फुल है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे वॉल्यूम कुछ भी नहीं आ रहा है। मैंने वॉल्यूम बढ़ा के भी दिखाई है आपको। देख सकते हैं यहाँ पे सब वॉल्यूम फुल है, अभी पूरा वॉल्यूम फुल है। यहाँ पे वॉल्यूम फुल होने के बावजूद भी यहाँ पे साउंड नहीं आ रहा है। आप लोग देख सकते हैं इस तरह से ये प्रॉब्लम बहुत फ़ोन में, सैमसंग का फ़ोन में दिखाई दे रहा है अभी। देख सकते हैं यहाँ पे मैं वॉल्यूम बढ़ा के भी दिखाता हूँ आप लोगों को। देख सकते हैं यहाँ पे वॉल्यूम सब बढ़ा है अभी, सबका वॉल्यूम फुल है। यहाँ पे साउंड नहीं आ रहा है वीडियो का। देख सकते हैं ये प्रॉब्लम बहुत फ़ोन में दिखा है। मैंने सैमसंग का M20, M30, A30, A20 सब मॉडल में मैंने ये प्रॉब्लम दिखाया अभी। तो इसका सॉल्यूशन बताने वाला हूँ मैं आज आपको। मेरे चैनल पे पहले बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना गाइज, और सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी खींचना। तो फिर वीडियो को लाइक भी करना, अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक भी करना वीडियो को। तो देख सकते हैं मैं आपको चेक करता हूँ। यहाँ पे चेक कर दिया मैंने। दूसरा कुछ साउंड प्ले करता हूँ मैं आप लोगों को। देख सकते हैं यहाँ मैं यूट्यूब पे जाके भी प्ले करूँगा। यहाँ पे अपडेट बोल रहा है यूट्यूब पे। देख सकते हैं यहाँ मैं यूट्यूब में चला गया। अब मैं आपको वीडियो प्ले करके दिखाता हूँ यहाँ पे। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मैं वीडियो प्ले करूँगा अभी। देख सकते हैं वीडियो गाना प्ले किया मैंने। यहाँ पे कुछ भी साउंड नहीं आ रहा है। आप लोग देख सकते हैं, मैं नज़दीक ले जाके भी आपको दिखाऊंगा। यहाँ पे कुछ भी साउंड नहीं आ रहा है अभी। सुन सकते हैं आप लोग भी, साउंड कुछ भी नहीं आ रहा है अभी। यहाँ पे वीडियो चालू है अभी। मैं आपको वॉल्यूम प्लस करके भी दिखाऊंगा। यहाँ पे वॉल्यूम फुल है, वॉल्यूम का बटन सब फुल है अभी। देख सकते हैं यहाँ पे इस तरह से साउंड प्ले होने के बावजूद भी और वीडियो प्ले हो रहा है अभी। यहाँ पे साउंड नहीं आ रहा है। ये प्रॉब्लम बहुत को मैंने दिखाया, बहुत का मोबाइल पे दिखाया मैंने। आज मेरे पास आया सैमसंग का M10 है ये। इस पर भी वही प्रॉब्लम है। गाना बजता है, रिंगटोन भी नहीं आता है। आपका जब फ़ोन आता है तो रिंगटोन भी नहीं बजता है। ये प्रॉब्लम इस फ़ोन पे है। आप लोग देख सकते हैं, सेटिंग पे जाके चेक करता हूँ मैं साउंड पे। तो साउंड कम होने के वजह से भी हो सकता है। यहाँ पे रिंगटोन पे जाके दिखता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग SIM1 का रिंगटोन पे देखिए, अभी सिम का रिंगटोन प्ले हो रहा है। यहाँ पे सिम का रिंगटोन का साउंड आ रहा है। यहाँ पे सुन सकते हैं आप लोग। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे साउंड आ रहा है, म्यूजिक आ रहा है, रिंगटोन का म्यूजिक प्ले हो रहा है यहाँ पे। तो रिंगटोन प्ले होता है, लेकिन फ़ोन आने के टाइम पे भी वो साउंड नहीं आता है। अभी रिंगटोन यहाँ प्ले करते हैं तो रिंगटोन प्ले होता है। आपको देख सकते हैं, आप लोग सुन सकते हैं। यहाँ पे आपने सुना है अभी, यहाँ पे रिंगटोन प्ले होता है लेकिन साउंड नहीं आता है अभी। गीत का साउंड, जो म्यूजिक बजता है वहाँ पे म्यूजिक का साउंड नहीं आता है। तो दोस्तों इसका प्रॉब्लम है आप लोगों को जाके इस पर हेडफोन जो लगाते हैं हम, तो लगाने के बाद में साउंड नहीं आता है ना जो बाहर, वही हुआ है इस पर। हेडफोन मोड हुआ है अभी इस फ़ोन पे, हेडफोन मोड। तो उसको रिमूव करने के लिए आप लोगों को इसको जैक को खोल के चेंज भी कर सकते हैं, साफ़ भी कर सकते हैं। नहीं तो दूसरा ट्रिक मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो इस तरह से आप लोगों का साउंड भी नहीं आता है, कुछ म्यूज़िक भी नहीं बजता है, कुछ भी काम नहीं करता है। तो इसका सॉल्यूशन एक इजी है गाइज। यहाँ आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे मैं आप लोगों को बताऊंगा इसका सॉल्यूशन। सबसे पहले तो आपको सेटिंग पे जाना है। यहाँ पे सेटिंग पे जाना है। सेटिंग पे जाने के बाद आप लोगों को यहाँ पे दिखाएगा नीचे जाना है आपको। सॉफ्टवेयर अपडेट, यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग सॉफ्टवेयर अपडेट, इस पे जाना है आपको। इस पे जाके आप लोगों को सॉफ्टवेयर अपडेट मेन्यू कर लिया। आपको सॉफ्टवेयर को अपडेट करना है एक बार।
100% काम करेगा गाइज। यहाँ पे मैंने सॉफ्टवेयर को अपडेट किया है अभी, देख सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको इंस्टॉल करके दिखाऊंगा यहाँ पे सॉफ्टवेयर को, तो ये काम करता है कि नहीं आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे मैं इसको इंस्टॉल करूँगा अभी, देख सकते हैं। मैंने सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर दिया है, पहले ही कर दिया था। यहाँ पे ये प्रॉब्लम आया था इस फ़ोन पे, तो मैंने सॉफ्टवेयर को पहले अपडेट किया था। अभी इंस्टॉल करना बाकी है। यहाँ पे मैं आपको इंस्टॉल करके दिखाता हूँ। यहाँ पे तो मैं इंस्टॉल कर देता हूँ इसको, आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे प्लीज़ वेट बोल रहा है अभी, तो आप लोगों को प्रैक्टिकली मैं आपको बना के दिखाता हूँ। यहाँ पे क्या होता है, एंड्रॉइडिंग सिस्टम अपडेट लिख रहा है यहाँ पे, आप लोग देख सकते हो। इस तरह से आपको भी सॉफ्टवेयर को अपडेट करना है। अगर साउंड नहीं आ रहा है आपका मोबाइल पे, रिंगटोन भी नहीं बजता है, कुछ भी नहीं बजता है, जब हेडफोन लगाते हो तो उस टाइम साउंड आता है, तो इस प्रॉब्लम आपको है उस सैमसंग मोबाइल पे। तो देख सकते हैं इस तरीके से आप लोग काम कर सकते हैं। तो मेरा सॉफ्टवेयर अपडेट हो रहा है यहाँ पे, देख सकते हैं आप लोग। थोड़ी देर वेट करना पड़ेगा गाइज। तो अभी वेट कर रहे हैं, तो थोड़ी देर मेरा चैनल को भी लाइक कर देना अगर अच्छा लग रहा है तो, और चैनल पे पहली बार आए हो तो गाइज सब्सक्राइब कर देना चैनल को। मैं आप लोगों के लिए बना रहा हूँ ये वीडियो, तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना गाइज। देख सकते हैं यहाँ पे फ़ोन स्विच ऑफ हो गया, अभी स्टार्ट होगा। यहाँ पे सॉफ्टवेयर अपडेट होगा इस पर, इस तरह से देख सकते हैं स्विच ऑन हो गया अभी।